हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आपण टिके पूर्वरु जहाँ देखुथिले सेटा तो ट्रेन को आज आपण माने जानिथिबे। आ आपण माने एइटा भी जानिथिबे जे ट्रेन साधारणतः दुई प्रकार थाए। गोटे होची यात्रीवाही ट्रेन आ गोटे होची मालवाही ट्रेन। किंतु मु आपनको आज जो ट्रेन देखेबी आपण से ट्रेन आगुरु देखि नथिबे, ना ही से यात्रीवाही ना ही से मालवाही। आउ ट्रेन सहित आज्ञा मोर आउ मो गाँ लोकंकर बहुत निबिड़ संपर्क। सेटा केमिति ना आज्ञा आम गाँ मझी देकी जो रेलवे ट्रैकटा जाइए ट्रेन जीवा आसा करे आम गाँ मझी देकी माने एपटे गाँ आउ सेपटे गाँ मझिरे ट्रेन जाए। आपण मन रे या ही आसथिबो जे मिछ कथा भलिया लागुची, एटा केमिति संभव गाँ मझिरे केमिति ट्रेन जाउची। आपण विश्वास न कले भी आपण एटा निहाती सत्य। आपण देखि पारथि मो पछपटू देखंतु, मो पछपटे देखंतु घर अछि गाँ अछि। आ मु बुली जाउची एपट पटे मध्य देखंतु गाँ अछि, ये आमरी गाँ। एपट पटे गाँ देखिले मु वर्तमान ट्रेन ऊपर छिड़ा होइछि, जोटा गार्ड डब्बा ऊपर छिड़ा होइछि। एपट गाँ सेपट गाँ आपण देखिले। आउ आगु मु देखेबी आपनको जो नियारा ट्रेनटा, तो आसंतु देखिबा सेई ट्रेन। फ्रेंड्स, आपण माने देखि पारथिबे ये होछि हम गाँ रास्ता। आउ हम गाँ रास्ता को लागि रही ट्रेन लाइन। ट्रेन मध्य वर्तमान ता स्थान रे छिड़ा होइछि, देखि पारथिबे आपण। आउ रास्ता को लगी रही रास्ता को एवं ट्रेन लाइन को लगी रही आम गाँव खेल पड़ा। खेल पड़ा पाखक केत गुड़ा घर अच्छी देखूँ, जोटा कि सब आम गाँ। ये हूँ आम गाँ को रास्ता। गोटे गाड़ी आसूँ आप देखिपे, बाइक आसूँ, लाइट देखा जाउची। तो ये हूँ आम गाँव मंदिर, नागेश्वर मंदिर। यही मंदिर रे मु आगुरी वीडियो बनई, आप चाहिए चैनल रे देखिपारे। बहुत सुंदर मंदिर। तो आसतु जीवा वर्तमान रेलवे ट्रैक उपरकू आउ देखा से नियारा ट्रेन को। चलतु। फ्रेंड्स, ये हूँ से ही ट्रेन जहाँ यात्रीवाही नुहे कि मालवाही मध्य नुहे। तो ये ट्रेन रो कार्य कौन? एते छोट छोट ट्रेन ये मेसीन परिका लगुच। आज्ञा हाँ, ये हूँ गोटे टाइप रो मेसीन जहाँकि रेलवे ट्रैक जो जाइए ट्रैक को रिपेयरिंग करे। कहीं 4-5 वर्ष थे ट्रैक जो रेलवे ट्रैक जो जाइए ट्रैक भितर डस्ट पशि जाए आ सेटा भाइब्रेट हवा को लगे। तो से ए ट्रेन मान सब आसती आउ रिपेयरिंग करती। तो आगु को ट्रेन केमी कार्य कौन कौन करती माने केमती काम करती, तो मुझे नेक्स्ट गोटे वीडियो बनैबी। जदि आप पर्यंत आम चैनल को सब्सक्राइब करना तो एबे ही सब्सक्राइब करनियंतु आ बेल आइकन को मध्य प्रेस करंतु। नोटिफिकेशन को ऑन रखंतु, ऑल करंतु, जहाँफल कि आप सर्वप्रथमे आप वीडियो को देखिपारे। तो वर्तमान ये सब मेसीनरी ट्रेन गुड़ाक कार्य सारी स्टेशन को फेरुचंती आ स्टेशन रे माने राति रे रहिबे, पुणी सकाळ उठले कार्य रे लागि जिवे। देखो सबू अलग अलग टाइप रो मेसीन, समस्त कार्य मध्य अलग अलग। तो एमाने सबू ट्रैक गोटे मेसीन अच्छी डस्ट बाहर कर, गोटे मेसीन अच्छी जो स्लैप जाइए जहाँ पर ट्रैक रही ताकू माने अलाइनमेंट करिवो। एमती सब विभिन्न प्रकार कार्य मान सब करती। जड़े ऑपरेटर ऑपरेट करे, किंतु बाकी सारा काम मेसीन करे।
फ्रेंड्स मु बर्तमान आसी जाइए आम स्टेशन पाखक जोटिकी ट्रेन माने राति रुहंती आपण मैंने देखिपे सुंदर भाव लाइन करी सब एक मेसीन लाइन रही जाइछंती आउ काली सकाळ हेले पुणी मैंने ताको कार्य लगिजिवे। देखंतु ये गोटे टाइप रो मेसीन ता आगु को देखुथिबे आ गोटे टाइप रो मेसीन अछि ता आगु को मध्य एमती मेसीन माने सब लागी रहिछंती। आउ मु जो कहूतली कि आम गाँ को जीवा कथा देखुथिबे गोटे फ्लाई ओभर ब्रिज अछि फुट ओभर ब्रिज से गाड़ी जाई परिबोनी किंतु साइकिल जाई परिबो। तो आम गाँ को सेपट पड़ जावाक गले ये ओभर ब्रिज देकी ही जाऊ। वर्तमान मेसीन माने सब रेस्ट नौचंती आउ मेसीन रो ऑपरेटर माने मध्य रेस्ट नौचंती। ए होची आम घर पाखरे थिबा जो स्टेशन तार प्लेटफॉर्म बहुत सुंदर भाव लाइट लगी आउ यात्री को अपेक्षा करने सीट मध्य चेयर रो व्यवस्था रही आउ पानी पीवा पानी रो मध्य व्यवस्था रही जो पानी की आप ठंडा पानी पाइपर फ्रिजर रो व्यवस्था रही देखिपारे बहुत सुंदर स्टेशन बहुत लोक यही स्टेशन यातायात करि ये देखो पीवा पानी व्यवस्था रही फ्रिजर रही हूँ राहमा रेलवे स्टेशन बहुत सुंदर स्टेशन। ये आप देखिपे गोटे फुट ओभर ब्रिज रही। तो फ्रेंड्स जदि वीडियोटी आपको भल लगी तो वीडियोटी को निश्चिंत भाव लाइक करेंगे और आम चैनल को सब्सक्राइब करेंगे कहीं ये चैनल केवल एमती ही वीडियो देखा मिले।